अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों आज जो आपको बताने जा रहे हैं वो है हाइड्रालिक टार्क रेंच, जो किसी भी बड़े बोल्टों को हाइड्रालिक टार्क रेंच, बड़े टार्क रेंच होता है, उसकी मदद से खोला जाता है। ये वही एक टार्क रेंच है जिसका हम जिसके जो होज़ होते हैं, प्रेशर होज़, हाई प्रेशर होज़ जो लाइनें होती हैं, मतलब खोलने का या टाइट करने के लिए, जो आगे हमारी सॉकेट लगती है, उसको टाइट करने के लिए पीछे दो लाइनें लगी होती हैं, एक फारवर्ड रिवर्स पे चलती है। उसके आगे जो निप्पल लगती है उसके अंदर में, तो इस जो फिटिंग को, ये जो निप्पल नोज़ल की फिटिंग है, ये आप देख सकते हैं, दो नोज़लें यहाँ पे लगती हैं। इसकी फिटिंग को इस ब्लॉक के अंदर से खोलने के लिए हमें क्या करना है कि वाइस के अंदर में बांधा, ठीक है। इसकी ये वाली पिन खींची है इसके यहाँ बॉडी से, यहाँ से ये बाहर निकाली, ये पिन बाहर निकाल दी, तो ये सेटअप बाहर निकल गया। ये इसका प्लंजर है जो प्रेशर को दबाता है रिवर्स नहीं आने देता। तो यहाँ पे इसको लगा के, ये इसकी आप बॉडी देख सकते हैं, ये बॉडी क्रैक है, इसको रिप्लेस करने का मकसद ये है। अगर हम चेंज करें, यहाँ से सारा ऑयल लीक होता है। तो अब हमने क्या करना है कि ये जो आप देख सकते हैं, ऊपर में एक पिन लगी हुई है, डबल पिन टाइप की लगी हुई है, जो इसको फिक्स करती है। इसके अंदर में एक सर्कलिप है, लाक है, इस लाक को खोलेंगे, इस पिन को बाहर निकालेंगे, तो ये बॉडी पूरी बाहर आ जाएगी, तो इसको हम दूसरे के साथ में लगा देंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ प्रोसीजर, अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रहा हो कहीं पे हाइड्रोलिक रेंच के साथ में, तो ये वाला प्रोसीजर इस्तेमाल करके यूज़ रखें, इस प्रोसीजर को फॉलो करें। उम्मीद है कि आपका निप्पल रिप्लेस हो सकती है। इसलिए उम्मीद करता हूँ प्रोसीजर पसंद आया होगा। अगर प्रोसीजर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, बेल आइकन को दबाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि मज़ीद अपडेट्स के लिए आपको इस टाइप की वीडियो मिलती रहे।